हेलो गाइस, आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जैसे स्पीकर्स की जो आपकी नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। जैसे अगर आपका फ़ोन का स्पीकर सही तरीके से काम नहीं करता है तो उसकी जो प्रॉब्लम है इसको कैसे ठीक कर पाएंगे, तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो फ़ोन के आइकन्स हैं इस तरीके से शो हो रहे हैं। सिंपली आपको स्वाइप करना है, स्वाइप करते ही ऑल आइकन्स ओपन आएंगे। फिर आपको सेटिंग्स पे जाना है, क्लिक करते ही आपकी फ़ोन सेटिंग्स भी इस तरीके से ओपन आएगी। तो जब आपका फ़ोन का स्पीकर है सही तरीके से काम नहीं कर रहा है तो स्पीकर्स की नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे। फिर आप साउंड सेटिंग्स पे जाते हैं, अगर आपके फ़ोन में डू नॉट डिस्टर्ब ऑन है तो इसको आपको ऑफ़ रखना है, क्योंकि इससे भी आपके जो स्पीकर्स की प्रॉब्लम है आपके फ़ोन में शो होने लगती है। और जैसे इसको आप ऑन रखते हैं शेड्यूल के हिसाब से जो हमारे स्पीकर्स की वॉइस होती है हमारे फ़ोन में ऑफ़ हो जाती है। तो इसको आपको ऑफ़ रखना है जिससे आपके फ़ोन में कोई भी स्पीकर्स प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो डू नॉट डिस्टर्ब को भी आपको ऑफ़ रखना है इस तरीके से। और आपके पास एक ऑप्शन और रहता है, जैसे यार आप कॉलिंग वगैरह को साइलेंट करते हैं तो जैसे आपके फ़ोन में जो कॉल वगैरह साइलेंट होती है तो उसके ज़रिए भी आपके फ़ोन में जो कॉलिंग की प्रॉब्लम है शो हो जाती है। तो उसको भी आपको यहाँ से ऑफ रखना है जिसमें आप में कोई भी साउंड की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरीके से इनको भी आपको सेट कर देना जिससे आपके फ़ोन में स्पीकर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरीके से भी आप स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। नहीं तो जैसे कोई भी आवाज़ आपके स्पीकर्स में नहीं आती है तो सिंपली जैसे आपके फ़ोन के स्पीकर में बिल्कुल भी आवाज़ शो नहीं हो रही है तो सिंपली आपको यहाँ से अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना। रीस्टार्ट करते हुए आपकी जो स्पीकर्स की प्रॉब्लम होती है ठीक हो जाती है। जैसे आप इसको रीस्टार्ट करते हैं तो थोड़ी देर में जैसे आपका फ़ोन ऑन हो जाता है, देख सकते हैं कि ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा थोड़ी देर में। तो थोड़ी देर में ऑटोमेटिकली से ऑन हो चुका है तो आपकी थोड़ी देर में स्क्रीन हो जाएगी। तो हम इसमें स्पीकर को टेस्ट कर सकते हैं कि आपके स्पीकर की जो प्रॉब्लम है ठीक हुई है कि नहीं। तो आपको थोड़ी देर इंतज़ार करना होगा इसके लिए। तो आपको थोड़ी देर और इंतज़ार करना पड़ेगा क्योंकि इसमें बहुत टाइम लग रहा है ऑन होने में। तो आप देख सकते हैं तो आपका ये फ़ोन ओपन हो गया। तो हम चेक कर लेंगे कि आपके स्पीकर की नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है कि ठीक हुई है कि नहीं। तो यहाँ से भी आप स्पीकर की स्विच ऑफ करके, कभी कभार हमारा जो फ़ोन है कभी फ़ोन की वॉइस काम नहीं करती तो स्विच ऑफ करके भी आपकी फ़ोन की वॉइस साउंड की जो स्पीकर की वर्किंग प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाती है। जैसे आप इसमें स्पीकर वगैरह को आप यूज़ करते हैं तो इसमें स्पीकर वॉइस शो करेगी। इससे आप सेटिंग्स पे जाकर चेक कर लेते हैं। सेटिंग्स पे जाते हैं, साउंड एंड इस पे जाते हैं। तो यहाँ से हमने वॉइसिंग को चेक कर लेंगे इस तरीके से। इस तरीके से आप इसको तो इस तरीके से आप स्पीकर की नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं वीवो फ़ोन में। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतजार करें।